नमस्ते बच्चों, आज हम जानेंगे कुछ रंग बिरंगे पक्षियों के नाम हिंदी और इंग्लिश में और उनके बारे में कुछ रोचक जानकारी। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, यह है पीकॉक, जिसे हिंदी में मोर कहते हैं। मोर भारत का राष्ट्रीय पक्षी है और इसके पंख बहुत सुंदर होते हैं। बच्चों, यह है पैरट, जिसे हिंदी में तोता कहते हैं। यह हरे रंग का पक्षी होता है और इंसानों की आवाज की नकल कर सकता है। यह है बच्चों स्पैरो, जिसे हिंदी में गौरैया कहते हैं। यह छोटा पक्षी है और यह घरों के आसपास रहता है। और यह है बच्चों क्रो, जिसे हिंदी में कौवा कहते हैं। यह काला रंग का पक्षी है और यह बहुत बुद्धिमान होता है। और यह है बच्चों ईगल, जिसे हिंदी में गरुड़ या चील कहते हैं। यह बहुत ऊंचाई पर उड़ता है और ताकतवर होता है। और यह है बच्चों पिजन, जिसे हिंदी में कबूतर कहते हैं। यह शांति का प्रतीक माना जाता है। और यह है बच्चों हेन, जिसे हिंदी में मुर्गी कहते हैं। यह अंडे देती है और खेतों में पाई जाती है। और अगला है बच्चों कॉक, जिसे हिंदी में मुर्गा कहते हैं। यह सुबह बांग देकर लोगों को जगाता है। और यह है बच्चों डक, जिसे हिंदी में बतख कहते हैं। यह पानी में तैर सकती है और चोंच चौड़ी होती है। और यह है बच्चों स्वान, जिसे हिंदी में हंस कहते हैं। यह बहुत सुंदर और सफेद रंग का पक्षी होता है। बच्चों, यह है क्रेन, जिसे हिंदी में सारस कहते हैं। लंबे पैरों वाला पक्षी होता है, पानी के पास रहता है। अगला है बच्चों किंगफिशर, जिसे हिंदी में राम चिरैया कहते हैं। यह मछली पकड़ने में माहिर होती है। और यह है बच्चों वुड पिकर, जिसे हिंदी में कठफोड़वा कहते हैं। यह पेड़ों को चोंच से ठक ठक करता है। और यह है बच्चों कोयल, जिसे हिंदी में कोयल कहते हैं। यह मीठी आवाज में गाना गाती है। और यह है बच्चों फैल्कॉन, जिसे हिंदी में बाज कहते हैं। यह बहुत तेज उड़ने वाला शिकारी पक्षी होता है। और यह है बच्चों वल्चर, जिसे हिंदी में गिद्ध कहते हैं। यह मृत जानवरों को खाता है। और यह है बच्चों फ्लेमिंगो, जिसे हिंदी में राजहंस कहते हैं। यह गुलाबी रंग का सुंदर पक्षी होता है। और यह है बच्चों पेंगुइन, जिसे हिंदी में पेंगुइन कहते हैं। यह उड़ नहीं सकता लेकिन तैरने में तेज होता है। और यह है बच्चों ऑस्ट्रिच, जिसे हिंदी में शुतुरमुर्ग कहते हैं। यह सबसे बड़ा पक्षी है लेकिन यह उड़ नहीं सकता। और यह है बच्चों कैनरी, जिसे हिंदी में कैनरी कहते हैं। यह पीले रंग का छोटा सुंदर पक्षी होता है। और यह है बच्चों रॉबिन, जिसे हिंदी में रॉबिन कहते हैं। यह छोटा पक्षी है और इसका सीना लाल होता है। और यह है बच्चों बुलबुल, जिसे हिंदी में बुलबुल कहते हैं। यह मीठी आवाज में गाना गाता है। और यह है बच्चों मैना, जिसे हिंदी में मैना कहते हैं। यह इंसानों की आवाज की नकल कर सकती है। और यह है बच्चों कुकू, जिसे हिंदी में कोयल कहते हैं। यह अपने अंडे दूसरे पक्षियों के घोंसले में देती है। और यह है बच्चों सीगल्स, जिसे हिंदी में समुद्री चिड़िया कहते हैं। यह समुद्र के किनारे पाई जाती है।
और यह है बच्चों हॉक, जिसे हिंदी में बाज कहते हैं। यह तेज नजर और शिकार करने में माहिर होता है। और अगला है बच्चों पैट्रिज, जिसे हिंदी में तीतर कहते हैं। यह जमीन पर रहने वाला पक्षी होता है। और यह है बच्चों क्विल, जिसे हिंदी में बटेर कहते हैं। यह छोटा पक्षी और दौड़ने में तेज होता है। और यह है बच्चों टर्की, जिसे हिंदी में टर्की कहते हैं। यह बड़ा पक्षी और मांस के लिए पाला जाता है। और अगला है बच्चों गूस, जिसे हिंदी में हंस कहते हैं। यह पानी में रहता है और तैर भी सकता है। और यह है बच्चों लैपविंग, जिसे हिंदी में टिटहरी कहते हैं। यह जमीन पर घोंसला बनाती है। और यह है बच्चों हेरन, जिसे हिंदी में बगुला कहते हैं। यह पानी में मछली पकड़ता है। और यह है बच्चों स्टॉर्क, जिसे हिंदी में सारस कहते हैं। यह लंबे पैरों वाला पक्षी होता है। और यह है बच्चों काइट, जिसे हिंदी में चील कहते हैं। यह आसमान में मंडराता रहता है। और यह है बच्चों लार्क, जिसे हिंदी में लावा कहते हैं। यह मधुर आवाज में गाता है। और यह है बच्चों नाइटिंगेल, जिसे हिंदी में बुलबुल कहते हैं। यह रात में गाना गाने के लिए प्रसिद्ध है। और यह है हॉर्नबिल, जिसे हिंदी में धन चिड़िया कहते हैं। यह बड़ी चोंच वाला पक्षी होता है। अगला है बच्चों वीवर बर्ड, जिसे हिंदी में बया कहते हैं। यह सुंदर घोंसला बनाने के लिए प्रसिद्ध है। यह है बच्चों ड्रोंगो, जिसे हिंदी में भुजंगा कहते हैं। यह काले रंग का चतुर पक्षी होता है। और यह है बच्चों मैगपाई, जिसे हिंदी में नीलकंठ या काग कहते हैं। यह चमकीले रंग का पक्षी होता है। और यह है बच्चों स्विफ्ट, जिसे हिंदी में अबाबिल कहते हैं। यह बहुत तेज उड़ने वाला पक्षी होता है। और यह है बच्चों स्वैलोज, जिसे हिंदी में अबाबिल ही कहते हैं। यह आसमान में उड़ते हुए कीड़े खाता है। और यह है बच्चों फिंच, जिसे हिंदी में चिड़िया कहते हैं। यह छोटा और रंगीन पक्षी है। और अगला है बच्चों जाय, जिसे हिंदी में नीलकंठ कहते हैं। यह रंग बिरंगा और सुंदर पक्षी है। और यह है बच्चों कॉन्डोर, जिसे हिंदी में कॉन्डोर ही कहते हैं। यह बहुत बड़ा उड़ने वाला पक्षी है। और यह है बच्चों अल्बाट्रॉस, जिसे हिंदी में अल्बाट्रॉस ही कहते हैं। यह समुद्र के ऊपर लंबी उड़ान भर सकता है। और यह है बच्चों पेलिकन, जिसे हिंदी में हवा सील कहते हैं। यह बड़ी चोंच से मछली पकड़ता है। और यह है बच्चों टूकन्स, जिसे हिंदी में टूकन कहते हैं। यह रंगीन बड़ी चोंच वाला पक्षी होता है। और यह है बच्चों कैसोवरी, जिसे हिंदी में कैसोवरी कहते हैं। यह बड़ा और खतरनाक पक्षी होता है। तो बच्चों कैसा लगा आज का वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करो। बाय बाय।